दोस्तों, आज मैं आपको ऐसी नुस्खा बताऊंगा जिसके इस्तेमाल के बाद आपका खांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। और ये नुस्खा प्रूव्ड नुस्खा है। मुझे भी ऐसी खांसी थी जो काफ़ी इलाज करवाने के बाद भी कोई भी फ़र्क नहीं होता था। चलो आज मैं बताऊंगा आपको। फिर मैंने यही नुस्खा इस्तेमाल किया। ये नुस्खा खांसी वालों के लिए मैंने बनाया, जिसको खुश्क खांसी हो, खुश्क खांसी या थोड़ी खांसी में बलगम आती हो। इस तरह की खांसी में जलन का एहसास भी पाया जाता है, जैसे कि गले में या सीने में जलन महसूस हो और छोटा सा पीला पेशाब भी आता हो। इस नुस्खे के कुल 3 अज्जा हैं जो मैं आपको बताऊंगा। इससे पहले प्लीज़ आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। चलो शुरू करते हैं वीडियो को। हमारे पास जो पहला अज्जा है वो है सौंफ 50 ग्राम। और उसके बाद नंबर 2 पे है हमारे पास गोज़बान 50 ग्राम। और नंबर 3 पे है हमारे पास मेल्टी 50 ग्राम। पहले उसकी चाकू के साथ थोड़ा ऊपर वाला खल निकाल दें और फिर तीनों को पीस कर रख लीजिए। इसमें से 3-3 ग्राम सुबह, दोपहर, शाम, दिन में 3 मरतबा ताज़ा पानी के साथ इस्तेमाल करें। पानी के बजाय दूध के साथ भी इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर बलगम में खून आता हो तो इस नुस्खे में गूंद के कर 50 ग्राम का इजाफ़ा करके इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह बेहतरीन काम करें। खाने में पुख्ता और मीठा अमरूद का खाना मुफीद है। आड़ू ये भी मीठा हो, ये भी बहुत मुफीद है। खरबूजा और तरबूज खा सकते हैं। और सब्जियों में कद्दू सबसे बेहतरीन है। उसके अलावा अरवी ये भी बहुत बेहतर है। और उसके अलावा गाजर ये भी बहुत बेहतर है। और उसके अलावा जो हमारे पास मूली ये भी बहुत बेहतर है। और ये खांसी के अलावा भी बहुत सारे फ़ायदे हैं इसकी। उसके अलावा खीरा ये भी बहुत बेहतर है। और दालों में से जो है मूंग की दाल ये बहुत बेहतर है। और उसके अलावा जो हैं वो पिस्ता ये भी खा सकते हैं। और बादाम ये भी आप खा सकते हैं। और उसके बाद जो है खवाने ये भी आप बिल्कुल खा सकते हैं। उसके अलावा नाशपाती ये भी बहुत बेहतर है। साबूदाना ये भी आप खा सकते हैं। प्लीज़ अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें वीडियो को। इस तरह अगर आप मेरी बताई हुई चीज़ों को खा लेंगे तो आपको तकरीबन 5 दिनों में बिल्कुल ये खांसी छोड़ जाएगी। और ये नुस्खा बिल्कुल आजमाया हुआ है। थैंक्स फॉर वाचिंग द वीडियो।